नमस्कार दर्शक बंधु आपण मानकु आम यूट्यूब चैनल नेचर ऑफ ओडिशा रे स्वागत। आज परिभ्रमण रे रही आम केन्दुझर जिले में अवस्थित थिबा मुर्गामहादेव जलप्रपात। यह केन्दुझर जिला चंपुआ सब डिविजन रो नुआमुंडी माइंस अंचल में रही है। एही जलप्रपातटी ठाकुराणी पर्वतमालार पाददेश रे रही। एठारे एक सुंदर शैवपीठ स्थापन करा जायछि जेउठाकु श्रावण मासरे हजार हजार संख्यार काउडियांकर भिड़ जमिଥାଏ। ता सहित महाशिवरात्रि दिन एटाकु हजार हजार भक्तंकर समागम होइଥାଏ। तेबे चलंतु एही प्राकृतिक स्थलीर प्राकृतिक सौंदर्य को मनभरी देखिबा एही वीडियो माध्यम। पर्यटक मानक निज आड़ को आकृष्ट करुथिबा एक सुंदर जलप्रपात निकटस्थ शैवपीठ जेउठी पूजा पाउचंती हिंदू मानकर आस्था और विश्वासर प्रतीक स्वरूप प्रभु मुर्गा महादेव, जहाँ केन्दुझर जिलार नुआमुंडी माइंसर पहाड़िया परिवेश रे रही अछि। ଏହି ସ୍ଥାନଟି ଏକ ସୁନ୍ଦର ଜଳପ୍ରପାତ ପାଇଁ ପ୍ରସିଦ୍ଧି ଲାଭ କରିଅଛି। ତାହା ସହିତ ମୁର୍ଗା ମହାଦେବ ଶୈବପୀଠ ପାଇଁ ଏହାର ପ୍ରସିଦ୍ଧି ଦ୍ୱିଗୁଣିତ ହେଉଅଛି। ठाकुराणी पर्वतर पाददेश एही जलप्रपातटी रही। पर्वतरे विभिन्न वृक्षराजी फुटी उठुवा ठंडा पवन सांगकु एठाकार सौंदर्यपूर्ण प्राकृतिक परिवेश पर्यटकों को आकृष्ट करिଥାଏ। ଏହି ଜଳପ୍ରପାତଟି ଏକ ପାହାଡ଼ିଆ ଝରଣାର ଚିରସ୍ରୋତରେ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଅଛି, ଯେଉଁଠି ଗ୍ରୀଷ୍ମ କିମ୍ବା ବର୍ଷା ଋତୁରେ ମଧ୍ୟ ଏହି ଜଳପ୍ରପାତରେ ଜଳ ଶୁଖି ନଥାଏ ଏବଂ ସବୁଦିନ ପର୍ଯ୍ୟଟକଙ୍କ ମନରେ ଆନନ୍ଦ ଭରିଦେଇ ଜଳପ୍ରପାତରୁ ଜଳ ଝରଝର ହୋଇ ତଳକୁ ଖସି ଚାଲିଥାଏ। मुर्गामहादेव जलप्रपात प्राय 30 फुट उच्चरू विभिन्न सुंदर स्रोत माध्यम जल तलक खसी थाए, जार सुंदरतापूर्ण दृश्य एही स्थान को ओडिशा परिचित कराइछि। एही स्थान काउडिया मानक पई स्वर्ग कहिले अत्युक्ति हब नहीं, कारण
प्रत्येक वर्ष श्रावण मासरे एही स्थान रे हजार हजार काउडिया स्नान करी प्रभु मुर्गा महादेव को जलाभिषेक करिथांती। ता सहित महाशिवरात्रि रे एही जंगल मध्य थिबा शैव पीठरे अनेक भक्तंकर समागम होइथाए। ଏହି ସ୍ଥାନ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁନ୍ଦର ପିକନିକ୍ ସ୍ପଟ୍ର ମାନ୍ୟତା ପାଇସାରିଛି, ଯେଉଁଠି ନଭେମ୍ବର ମାସରୁ ଜାନୁଆରୀ ମାସ ମଧ୍ୟରେ ଅନେକ ପର୍ଯ୍ୟଟକ ପିକନିକ୍ର ମଜା ନେଇଥାନ୍ତି। ଏଠାରେ ପିକନିକ୍ କରିବା ସହିତ ଏହି ଜଳପ୍ରପାତରେ ସ୍ନାନ କରିବାର ଆନନ୍ଦକୁ ଉପଭୋଗ କରିପାରିବେ। ସେଥିପାଇଁ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ବ୍ୟବସ୍ଥା ମଧ୍ୟ କରାଯାଇଅଛି। ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ କେମିତି ଲାଗୁଛି ମତାମତ ଦେବାକୁ ଭୁଲିବେନି। ତେବେ ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗିଲେ ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ, ସେୟାର ଏଣ୍ଡ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ନିଶ୍ଚିତ କରନ୍ତୁ। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, भिडियो को मन भरी देखंतु एवं लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब करंतु। या सहित आज एतिकी रहउछि बंधु। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।